Okay, so Manoj, let's proceed ahead with your HR snap for Gas Authority of India Limited. Please introduce yourself, Manoj. Sir, good morning, sir. My name is Manoj Prajapat, and sir, I am from Jodhpur, Rajasthan, which is popularly known as a blue city. And sir, I did my schooling from sir May 16th, Sandhan, which is paramount among all education institutions of Jodhpur. And sir, I did completed my BTech from sir Government Engineering College, Ajmer, with honors. And sir, my final year project was sir automatic visit counter with 7-segment display. And so my hobbies are, sir, collecting motors, parts, and sentences. And sir, if it is possible, I would like to spend some time with children and older people. And sir, I believe, sir, children give me positive energy and happiness, and older people give me, sir, lessons related to life. And sir, it is all about me. Okay, so Jodhpur is called, why it is called Blue City, Manoj? Because, sir, old town near the, sir, Mehrangarh Fort, it is, sir, mainly, sir, painted with blue color. And sir, many related stories, like, sir, blue color, sir, represents a Lord Shiva, and also, sir, it represents a social status, and also, sir, is a cool the house, sir. But the rest of the Rajasthan, Jaipur, like this pink city, you know? Yes, sir. Okay, anyhow. You said your hobbies are? Sir, collecting motivational cards, and sir, if it possible, sir, I would like to spend some time with children and oldest people, sir. Motivational quotes? Yes, sir. By whom? Sir, I listen to motivational quote by Swami Vivekananda. Yes, sir. In Hindi, sir, वो कहते थे sir कि मतलब ना जब तक लगे रहो जब तक sir सफलता आपके हाथों में ना हो. Sir, उठो जागो. Arise, go forth. And sir. Arise, go forth and क्या है पूरा quote? Sonu Sharma is a motivational speaker, but you are into the quotes. Sir, motivational quotes and sentence also, sir. बताओ कोई मोटिवेशनल कोट. सर लाइक सर सर के इंतजार करने वाले उतना ही मिलता है जितना सर कोशिश करने वाले पीछे छोड़ देते हैं. ओके, सो यू आर टॉकिंग टू चिल्ड्रन एंड ओल्ड पीपल, राइट? तो ये अभी कैसे किया लॉकडाउन के अंदर, कैसे किया इंटरेक्शन विद चिल्ड्रन एंड ओल्ड पीपल? बिकॉज़ सर In my house, sir, my sister has sir two child, sir. Okay, तो बात वहीं पे करते थे. नहीं sir, बात नहीं sir. Actually sir, I will sir spend some time, so I feel sir very happy that time. Spend means you play with them or you talk to them or you just observe them? No sir, play with them and also talk sir some time. Okay. So, Manoj, now tell me why you are interested in GAIL, this particular public sector. Because, sir, since my graduation, sir, work with sir, like big organization like USU is my dream, sir, and it is also GAIL. And, sir, also I matches my vision with GAIL to, sir, contribute in life, quality of life of people. And, sir, it is the very sir, prestige associated with PSU, and it will be a matter of honor, sir, and prestige for me as a part of this organization. Tell me something special about GAIL. Tell me something very special about GAIL. Sir, GAIL is the leading natural gas company of the India. And it is also, sir, it is the only one company which is only, sir, focused on the sir, futuristic process, sir. And, sir, it is the only, sir, work on, sir, clean energy, sir. And sir, also it is sir, expand their presence in the sir renewable energy. When we say renewable energy, which energy you are talking about? Sir, GAIL is presently sir wind, solar, and sir biofuel. Biogas. So biogas, itne mass production pe kaise produce karoge? Ghar mein to gobar gas hota hai, usko biogas bolte hai. Yes sir, but sir, because the production of the sir is very slow, sir. So sir, it is we can't sir completely sir very sir producer in the mass production, sir. Mass production mein GAIL produce nahi kar payega.
Sir, I think, sir, it required, sir, very costly because, sir, it is, sir, also, sir, very slow process to produce, sir, biogas. So that, sir, it is a can't, sir, fulfill our requirement of the nation, sir. Then But why it's GAIL a is helping contribute to? in the environment. But sir, it contribute in environment, sir. But then how GAIL is going to expand into this? अगर market आप capture ही नहीं कर पाओगे, अगर produce ही नहीं कर पाओगे तो उस direction में क्या क्यों जा रहा है GAIL? Why it is going? Because sir, it is a clean energy source, sir. वो सही है लेकिन मिलेगी नहीं गैस तो क्लीन कैसे होगा? वो नहीं तभी सर, होगा ना अगर सारे लोग बायोगैस यूज करना स्टार्ट करेंगे। हाँ यस सर, बट सर गेल इज वर्किंग ऑन इट सर, एंड सर बिकॉज सर सडनली वी सर कांट सर कन्वर्ट सर ऑल टू सर नेचुरल गैस बायोगैस बिकॉज सर इट इज सर रिक्वायर्ड सर वेरी वेरी मच अमाउंट ऑफ सर स्पेस ऑल्सो, एंड सर इट इज ऑल्सो यूज सर वेस्ट ऑफ द एनिमल. अच्छा मनोज मेरे को ये बताओ आपको गेल के चेयरमैन साहब का नाम पता है? सया श्री मनोज जैन. तो उनका क्या बैकग्राउंड है? सर आई थिंक दे आर सर आई थिंक सर दे आर इंजीनियर सर. ना ऑब्वियसली इंजीनियर बट कौन से बैकग्राउंड के? यस केमिकल सर, इंजीनियर मैकेनिकल इंजीनियर कौन से इंजीनियर है? सर आई डोंट नो दिस सर. आई डोंट हैव दिस बैकग्राउंड। ये गेल कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? सर मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस सर. तो उसमें कौन है अभी प्रेजेंटली मिनिस्टर कौन है? सर आई फॉरगेट हिज नेम सर. अच्छा अगर आप गेल ज्वाइन करते तो आप किस डायरेक्शन में कंट्रीब्यूट करना चाहेंगे मनोज? सर ऑनेस्टली स्पीकिंग सर प्रेजेंटली सर आई डोंट नो बिकॉज सर आई थिंक सर माय सीनियर ऑर्गेनाइजेशन इज बेटर पोजीशन टू टेल मी देन एंड वेयर दे फाइंड माय स्ट्रेंथ इज बेनिफिट टू सी द ऑर्गेनाइजेशन सर. ओके सो लेट मी गिव यू द फीडबैक मनोज। एक तो आपका इंट्रोडक्शन बहुत ज्यादा फास्ट था, बहुत फास्ट। इसको रिड्यूस करो, ऐसा लग रहा था कि आप जल्दी से खत्म करने की प्रैक्टिस कर रहे हो, 1.5 मिनट में 1 मिनट में। थोड़ा आराम आराम से चबा चबा के बोलो ना, सुनाई भी दे। कई बातें तो सुनाई नहीं दी मेरे को, जैसे हॉबीज जब आपने बोला तो कलेक्टिंग कोट्स एंड ऑल, वो तो सुनाई भी नहीं दिया। तो एक तो थोड़ा सा स्लो करो इंट्रोडक्शन, और दूसरा हाँ कोट्स का मैंने आपको फिर बताया था कि कोट्स वो पूछेंगे आपसे, बड़े आदमी का, अब्राहम लिंकन, महात्मा गांधी, स्वामी विवेकानंदा, इंडियन उसका जरूर पूछेंगे आपसे। और स्वामी विवेकानंदा तो बहुत ज्यादा मोटिवेशनल कोट्स हैं उनके। आपका फेवरेट कोट राइटर कौन है या आपका कौन है, तो आप नाम लो इनके कि सर स्वामी विवेकानंदा मेरे फेवरेट हैं और बहुत अच्छा कोट्स लिखते हैं, राइट? तो एक तो वो करो, और दूसरा बायोगैस वगैरह का थोड़ा सा अगर क्वेश्चन पूछने का अपॉर्चुनिटी मिले एंड में कि आप हमसे कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो यही पूछना कि सर बायोगैस तो प्रोड्यूस करना बहुत ही स्लो, तो हाउ वी आर प्लानिंग टू कैप्चर द मार्केट एंड रिप्लेस नेचुरल गैस विद बायोगैस, ओके सर. हाउ विल यू कंट्रीब्यूट इनटू गेल? उसका आंसर ये है कि सर आई विल गिव माय बेस्ट, एंड किस डायरेक्शन में मेरे को एफर्ट करना है ये तो आई थिंक माय बॉस और माय सीनियर्स विल बी बेटर टू टेल मी, बट आई कैन एश्योर वन थिंग दैट आई विल गिव माय 100% बिकॉज इट इज आफ्टर लॉट ऑफ एफर्ट। इफ आई गेट दिस जॉब दैट विल आफ्टर लॉट ऑफ एफर्ट, आई विल बी थैंकफुल टू ऑलमाइटी and then I will try to take this particular job and proceed forward and I give my 100% to that. इस direction से आपने contribute कर, इस direction से आपने बोलना है, right? कुछ ऐसे आप उसमें करो। And sir, sir मैं कुछ पूछना था, बहुत सारी चीजें सर उसमें, तो क्या-क्या बताना चाहिए सर? फिर से बोलो। सर मैं मतलब सर वो पूछे सर आप गेल के बारे में क्या क्या जानते हो, तो सर उसमें सर मैंने सर बहुत सारी गेल के बारे में दो तीन चीज बतानी है आपने सर कि गेल है तो एनर्जी सेक्टर में है लेकिन इसकी स्पेशल बात ये है इट इज इनटू गैस एंड इट इज आल्सो इनटू टेलीकॉम बिकॉज ऑफ द पाइप्स, लॉन्गेस्ट पाइप है इसकी। तो ऐसा कुछ बताओ ना जो बाकी में नहीं है, जब वो पूछ रहा है कुछ स्पेशल बताओ तो बाकी ऑयल सेक्टर के कंपेरिजन में पूछ रहा है, तो वो बताओ कि सर ये इंट्रोडक्शन में से कुछ ऐड या सर रिमूव करना है सर? ऐड रिमूव तो नहीं लेकिन स्लो करो थोड़ा सा और अच्छे तरीके से बोलो, अभी बहुत भाग रहे हो तुम, भागना नहीं है, स्लो स्लो बोलो। और मेरे को लगता है प्रोजेक्ट हटा दो, प्रोजेक्ट हटा दो, प्रोजेक्ट हटा दो, प्रोजेक्ट बोलने की जरूरत नहीं है। हाँ सर अगर मतलब एक्स्ट्रा पूछे तब बताना सर। प्रोजेक्ट मत बताओ और बाकी यहीं पे छोड़ दो जहाँ पे आपका हॉबीज वगैरह है। तो सर ये तो सर 30 सेकंड का हो जाएगा अगर प्रोजेक्ट हटा, नहीं नहीं होगा मतलब आप आराम से बोलो, नहीं होगा 30 सेकंड, 1 मिनट से ऊपर जाएगा, और 10-15 मिनट अगर इंटरव्यू चला तो 1 मिनट से ऊपर वो टाइम देते भी नहीं आपको।
आप चिल्ड्रन एंड प्लेइंग विद चिल्ड्रन एंड ओल्ड पीपल की जगह कलेक्टिंग कोड्स एंड राइटिंग कोड्स ऑन डायरी ऐसा कुछ बना दो, कोड्स के ऊपर फोकस करो, एक जगह से क्वेश्चन आएगा, एंड कोड्स लिखना भी स्टार्ट करो। रीसेंट कौन सा कोड पढ़ा सर? आई राइट ओनली सर सेंटेंसेस व्हिच आई सर लिसन इन द सर लगने लगा कि तुम्हें याद है, जैसे बोले ना कुछ कोड्स बताओ तो ऐसा लगना चाहिए फटाफट फटाफट कि 50 सुना दिए तुमने, ऐसा लग नहीं रहा है। मैंने ये तैयार करना हो ना तो 5-6 ऑथर का नाम याद करूंगा, उनके कोट्स भी याद करूंगा, हिंदी में भी और अंग्रेजी में भी। इतना तो कोट याद कर सकते हो ना इंग्लिश में यार, अराइज गो फोर्थ एंड नेवर स्टॉप टिल योर गोल इज अटेंड। तो कुछ वो उस तरीके से जो स्वामी विवेकानंद के हैं लिखो ना उन कोट्स को यार, पूछेगा ये नई चीज है, पूछेगा इसमें से। ठीक है मनोज, लिखो सारे कोट और मेरे को बताओ फिर कोट लिख के। अगला हम कोट के बारे में, मैं कोट ही सुनना चाहूंगा बस तुमसे। ओके सर।